Hello students, today we will discuss about the structure of DNA, that's the second part. Previous lecture we have discussed all structure of DNA, three dimensional structure of DNA that was given by Watson and Crick. This is the second part. In previous lecture, if we remind that DNA has presence of polynucleotide chain, anti-parallel polynucleotide chain, double helix, right-handed structure. In this polynucleotide chain, nucleotides are bonding together or joined together by a bond that is called phosphodiester bond. Then, after that, the sugar group is bonding with nitrogen base pair by glycosidic bond. Then formation of two polynucleotide change, they spiral toward or twist toward each other in right-handed manner and joined together by hydrogen bonding between the base pairs. And that is the complete structure of DNA. Today, we will start with different types of DNA. Mainly, DNA are two types. First is linear DNA, second is circular DNA. In the linear DNA, what happens? Linear means thread-like structure like this. That is the polynucleotide chain, and this is second polynucleotide chain. That is completely thread-like structure, and these two polynucleotides are joined together by hydrogen bonding in between the base pairs. That is found in eukaryotic cell or some virus. Second is circular DNA. Circular DNA, we have studied in prokaryotes, chromosomes of the prokaryotes. That is called prochromosomes. Why I call prochromosomes? Because they are not completely chromosomes. They are DNA. But that DNA in circular fashion, like this, enclosed, completely closed. And this DNA may be double-stranded, that is double-stranded, or single-stranded. The double-stranded DNA and single-stranded DNA, the examples of these DNA, that is double-stranded DNA, examples are large bacteriophages and mitoDNA, means DNA of the mitochondria, DNA of the chloroplast, DNA of the organelles, that is called mitoDNA. That is example of double-stranded DNA, circular DNA. Single-stranded DNA, small bacteriophages, etc. Now, sometime these circular DNA may form super coil like this. Large loops, these are the large loops. They coil highly to each other, then it is called super coil structure. These are the different forms of the DNA. Now, different types of the DNA. Now, forms of the DNA. It is A type DNA. Basically, these are little bit differences in these DNA among each other. First is A DNA. Isme kya hota hai? Double stranded, usi tarah ka DNA hai. Parantu base pair kitne hai? 11 hai. Kaise 11 base pair? Humne dekha, agar hamare paas ye DNA helix hai, ek DNA helix ki baat kar raha hai ye. Theek hai na? Ye DNA helix hai hamare paas ek. To yahan se yahan tak hamare paas 10 बेस पेयर्स होते थे, जो हमारे पास एक डीएनए है, जो हमने स्टडी किया, थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर जो वाटसन एंड क्रैक ने स्टडी किया। परंतु अगर ए फॉर्म का डीएनए है, तो ये 10 की जगह कितने बेस पेयर होंगे? यहां से यहां तक हेलिक्स में 11 होंगे, तब इसको ए डीएनए बोलेंगे। इन बी डीएनए बेस पेयर उतने ही रहेंगे, परंतु ये माइनर कॉइलिंग माइनर ग्रुप है, ये मेजर ग्रुप है। ठीक है, जो मेजर ग्रुप होता है, ये वाला ग्रुप होता है, तो इसका जो वाइडनिंग है यहां से यहां तक कितनी है? 12 एंगस्ट्रॉम।
और डेप्थ कितनी है इसकी, 8.5 एंस्ट्रॉम। और जो माइनर ग्रुप है ये वाला ग्रुप है 6 एंस्ट्रॉम वाइड है, 7.5 एंस्ट्रॉम क्या है ये डेप्थ है, इसकी डीपनेस है। द थर्ड डीएनए सी डीएनए डी डीएनए, इसमें सिर्फ बेस पेयर्स में डिफरेंस है, सी डीएनए में 9 बेस पेयर है जबकि डी डीएनए में 8 बेस पेयर है। नाउ अमंग देम एक और इंपॉर्टेंट डीएनए दैट इज जेड डीएनए, लेफ्ट हैंडेड स्ट्रैंड। अब वहां पर क्या था, राइट हैंडेड था, ये लेफ्ट हैंडेड है, इस तरह से घूमेगा लेफ्ट हैंड में। और ये है कैसा है, ज़िगज़ैग है, दैट इज व्हाट इज कॉल्ड जेड डीएनए। इट इज गिवन बाय अलेक्जेंडर रिच इन 1979। दिस टाइप ऑफ डीएनए मे बी फॉर्म्ड इन आर्टिफिशियली इन द लैब ऑल्सो। द मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल ऑफ दिस टाइप इज सलेवरी ग्लैंड ऑफ द ड्रोसोफिला, यू कैन फाइंड जेड टाइप ऑफ डीएनए। That is about the little DNA. Now we can discuss about most important two type of most important DNA, that is palindromic DNA. I have written here, that is palindromic DNA. Very interesting. Palindromic. अब होता क्या है, इसमें जो base sequence होंगे जितने भी DNA, आपको पता ये DNA है हमारे पास, ये DNA है, इसमें ये बेस सीक्वेंस लगे होंगे, ये बेस पेयर्स लगे हैं, ये सब में होते हैं ये बेस पेयर्स, ठीक है। अब ये क्या बोलता है कि हमारे पास अगर ये वाला बेस पेयर है टी टी ए ए ए सी जी टी टी ए ए, ठीक है, और दूसरी साइड क्या है ये ये, ठीक है। अब क्या इसमें मेन है, इसमें आप अगर देखेंगे, मैं अगर यहां से इधर को जा रहा हूं टी टी ए ए सी जी टी टी ए ए, जो सीक्वेंस में यहां से परे को गया राइट हैंड साइड में गया, अगर मैं इसको लेफ्ट हैंड साइड में इधर को पढ़ू तो यही सीक्वेंस आएगा। देखो टी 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 ए ए ए ए सी सी जी जी टी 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 ए ए ए ए, तो सेम सीक्वेंस है, जिस सीक्वेंस में हम इधर को गए उसी सीक्वेंस में हम इधर को आएंगे, मींस जिस सीक्वेंस में हम इधर को देख रहे हैं उसी सीक्वेंस में हम उल्टा भी वैसा ही होगा लिखा। देखो टी यहां है, यहां से टी स्टार्ट है, टी यहां है, यहां भी टी स्टार्ट है, यहां ए है, यहां भी ए है, यहां ए है, यहां ए है, यहां सी है, यहां भी सी है, यहां जी है, यहां भी जी है, यहां टी, यहां टी, यहां टी, यहां डी, यहां ए, यहां ए, इस सीक्वेंस में। इसको ऐसे समझ सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल मैंने यह नेम लिखा है नितिन, ठीक है ना, एन आई टी आई एन, उल्टा सीधा हम एक समान पढ़ सकते हैं, इसको पढ़ सकते हैं एन आई टी आई एन, एन आई टी आई एन, तो ये प्लेंड्रोमिक है, यहां भी ऐसा है, इधर को पढ़ेंगे भी तो ऐसा है, उधर को पढ़ेंगे भी ऐसा ही है। इसको क्या बोलते हैं, इस डीएनए में, जिस डीएनए में ऐसे सीक्वेंस है सारे नहीं होते, अगर ये पूरा डीएनए हमारे पास, ये पूरा डीएनए है, तो हो सकता है ये वाला सीक्वेंस कैसा है, यहां पर 10-12 बेस पेयर कैसे है प्लेंड्रोमिक टाइप, बाकी नॉर्मल है, ये नॉर्मल है, फिर बीच में आ गया प्लेंड्रोमिक टाइप, जिसमें प्लेंड्रोमिक टाइप के सीक्वेंसेस उनको प्लेंड्रोमिक टाइप ऑफ डीएनए बोलते हैं। तो जो ये सीक्वेंस है प्लेंड्रोमिक में, इट वॉज गिवन बाय विलियमसन एंड थॉमस। अब ये प्लेंड्रोमिक सीक्वेंसेस हैं, प्लेंड्रोमिक डीएनए है, क्या इसका एप्लीकेशन है, क्या इसकी यूटिलिटी है, इसकी यूटिलिटी है, दीज आर द साइट ऑफ आइडेंटिफिकेशन बाय द एंजाइम, जो एंजाइम्स होते हैं ना, कौन सा एंजाइम, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज, याद रखना ये एंजाइम क्या करते हैं, ये प्लेंड्रोमिक स्पेसेस को क्या करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं, मींस दीज प्लेंड्रोमिक स्पेसेस आर आइडेंटिफिकेशन और रिकॉग्नाइजेशन पॉइंट। किसके रिकॉग्नाइजेशन पॉइंट, रिकॉग्नाइज्ड किया जाता है किसके लिए, साइट फॉर द रिकॉग्नाइजेशन ऑफ एंडोन्यूक्लियस इज
restriction endonucleases and help in making recombinant DNA and RNA. इनको recombinant DNA बनाने में और RNA बनाने में के लिए ये वाली cell sites helpful होती है. मान लो ये DNA है, ये DNA है हमारे पास, यहां पर ये वाली sites है, ये कौन सी प्लांट्रोमिक साइट है, ठीक है ना. ये DNA था, बाकी ये normal है सारा, ये सारे normal sites है, बाकी सारी normal है, परंतु ये वाली कौन सी साइट है जो मैंने यहां पर ब्लू कलर में दिखाई, ये प्लांट्रोमिक है. तो एंजाइम यहां पर आएगा, कौन सा रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेजेस एंजाइम आएगा, वो यहां से इसको ब्रेक कर देगा, तोड़ देगा. जब ये टूटेगा तो ये डीएनए कैसा बन गया, ऐसा ऐसा डीएनए ऐसा बन जाएगा, ठीक है. ये डीएनए, ये वाला जो पोर्शन है जो टूट गया, ये ब्लंट एंड है, खुला है, ब्लंट एंड है. यहां पर कोई भी बेस पेयर जो बाहर अटैच्ड है, बेस पेयर है, वो अटैच हो सकते हैं इसके साथ, ठीक है. इट इज कन्वर्टेड इनटू ए लूप लाइक स्ट्रक्चर, पिन लूप होल बोलते हैं इसको, पिन लूप, ऑयल पिन की तरह ये राउंड हो जाता है यहां से इस तरह से, ठीक है. एंड हेल्प इन रिकॉम्बिनेंट डीएनए आरएनए. इतना याद रखिए आप, रिकॉम्बिनेंट डीएनए क्या होता है ये हम अलग से एक लेक्चर में लेंगे. तो इस कहने का मतलब क्या हुआ, प्लेनड्रोमिक डीएनए क्या है, रिकॉग्नाइजेशन साइट है, रिकॉग्नाइज की जाती है साइट जहां से डीएनए को टूटना होता है. कौन रिकॉग्नाइज करता है, एंडोन्यूक्लियेसेस, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेसेस एंजाइम को ब्लंट कर देता है, खोल देता है, ठीक है. वहां से एक पिन लूप होल बनता है, ये भी नीट का क्वेश्चन है, पिन लूप होल कहां बनता है, एंडोन्यूक्लियेसेस एंजाइम बनाता है, ठीक है. दैट इज अबाउट प्लेनड्रोमिक डीएनए. अब इससे भी इंपॉर्टेंट एक और डीएनए है जो हम यहां पर पढ़ेंगे, दैट इज सैटेलाइट और रिपीटेड डीएनए. अब ये क्या है, कई बार क्या होता है, ये डीएनए है आपका, ठीक है, ये डीएनए, ये नॉर्मल सेगमेंट से, ये नॉर्मल, इसमें क्या है, बेस पेयर्स है, परंतु बीच में क्या होता है, कुछ बेस पेयर्स कैसे बन जाते हैं, ये बेस पेयर अगर मैं ऐसे बना दूं, ये बेस पेयर यहां पर, ये वाले बेस पेयर कुछ बीच में इस डीएनए के, कुछ बेस पेयर ये वाले, ये कैसे रिपीटेड है, कैसे रिपीटेड, यहां पर देखो ए जी जी सी, ये नॉर्मल है, ये नॉर्मल थे, जैसे मान लो यहां पर ये कैसे थे, ये ए था, ये जी था, ये जी था, ये सी था, परंतु यहां पर क्या रिपीटेड आ गया, कैसे रिपीटेड, सेम वही वाला सी जी सी जी सी जी सी जी रिपीट हो रहा है, सी जी सी जी, तो यहां पर ये मान लो सी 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 जी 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 जी, ये रिपीट हो गया, ये रिपीटेड है, कैसा ही रिपीटेड है. फिर नॉर्मल आ गए यहां पर, फिर यहां पर क्या आ गया, उसी तरह से रिपीटेड आ गया, फिर नॉर्मल आया यहां पर, फिर ये क्या आ गया, रिपीटेड. तो ये ब्लैक वाला जो मैंने बनाया, ये सारा क्या है, रिपीटेड सीक्वेंसेस है. तो डीएनए में ये रिपीटेड सीक्वेंसेस होते हैं, इन रिपीटेड सीक्वेंसेस को सैटेलाइट्स बोलते हैं, क्या बोलते हैं इनको, सैटेलाइट, ठीक है ना. ये दो तरह के होते हैं, माइक्रो सैटेलाइट, मिनी सैटेलाइट. अब माइक्रो सैटेलाइट क्या होते हैं या मिनी सैटेलाइट क्या होते हैं, माइक्रो स्मॉल, इसमें जो रिपीटेड सेगमेंट्स हैं वो क्या होते हैं, मतलब कम है उनका नंबर. जैसे ये डीएनए हो सकता है इसमें 2 से 20 तक है, 1, 2, 3 ऐसे ऐसे मान लो 20 रिपीटेड सेगमेंट्स बने हुए, रिपीट करने वाले, एक ही हो गया, फिर एक यहां पर 2, फिर यहां पर 3, ठीक है ना, इस तरह से 20 तक होते हैं तो उसको माइक्रो बोलते हैं. अगर उससे ज्यादा है, थाउजेंड्स भी हो सकते हैं, 10,000 भी हो सकते हैं, मिलियंस भी हो सकते हैं, ठीक है ना, उनको क्या बोलते हैं, मिनी सैटेलाइट्स बोलते हैं, ठीक है. अब ये जो सेगमेंट्स है, ये जो रिपीट हो रहे हैं, इनको और क्या बोलते हैं, वी एन टी आर, याद रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स, वेरिएबल नंबर ऑफ टेंडम रिपीट्स, टेंडम रिपीट्स. अब ये क्या मतलब हुआ इसका, देखो होता क्या है, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स है उनके जो डीएनए है,
99% डीएनए एक जैसा होता है, डिफरेंस कहां है? 1% में। तो वो 1% क्या है? वो ये सैटेलाइट्स है, वो ये या माइक्रो सैटेलाइट है या मिनी सैटेलाइट है, ये वाले, ये अलग होते हैं सबके, सब ऑर्गेनिज्म के, हर एक इंडिविजुअल का अलग होगा, इसका नंबर अलग होगा, ठीक है ना। तो इनको क्या बोलते हैं? VNTR बोलते हैं, ठीक है। कैसे अलग होगा? मान लो मेरी बॉडी के अंदर जो सेल्स है उसमें जो ये सैटेलाइट्स है, रिपीटेड डीएनए है, उसमें जो बेस पेयर की रिपीटेड संख्या है वो मान लो 1000 से, दूसरा ऑर्गेनिज्म है, दूसरा इंसान है मेरे साथ, उसकी 1010 है, किसी और के और कम या ज्यादा होंगे, ठीक है ना। उनकी जो नंबर है, संख्या क्या है, अलग अलग, सबकी अलग अलग होती है, और बेस पेयर की अरेंजमेंट भी सबकी अलग अलग होती है, सिर्फ किसमें, सिर्फ इतने से पोर्शन में जो रिपीट कर रहे हैं, किसमें। मान लो फिर से मैं यहां पर बना रहा हूं, ये डीएनए है, ठीक है, ये रिपीटेड है, यहां पर ये रिपीटेड सीक्वेंस है, ये रिपीटेड है, या 8-8, 10-10 का रिपीट हो रहा है, या जितने का रिपीट हो रहा है, ये रिपीट हो रहा है यहां पर, ठीक है। जो बाकी है ये नॉर्मल है, ये नॉर्मल है, ये नॉर्मल वाले जो ग्रीन से बनाए गए हैं वो सब में एक जैसे हैं, अलग क्या है, सब ऑर्गेनिज्म है, ये छोटे छोटे रिपीट्स, ये अलग अलग है। दैट इज व्हाई इट इज यूज इन डीएनए फिंगरप्रिंटिंग। किसमें यूज किए जाते हैं? डीएनए फिंगरप्रिंटिंग। कैसे? डिटेल में डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में अलग से लेक्चर में लूंगा, परंतु यहां थोड़ा बेसिक्स देख लेते हैं। कैसे यूज किया जाता है? मान लो किसी ने मर्डर किया, अब एक पर शक है, किसी पर सस्पेक्ट है कोई, तो उसके हम सैंपल ले, सस्पेक्ट का क्या लिया हमने, सस्पेक्ट का क्या ले लिया, सैंपल ले लिया, सैंपल लिया उसका, ब्लड का सैंपल ले लिया, सस्पेक्ट का लिया। मान लो उसके ब्लड में हमने देखना क्या है, सिर्फ VNTR देखना है। मान लो उसके ब्लड में VNTR ये है, ये है, ये वाला निकाला हमने, ठीक है। अब जहां मर्डर हुआ है वहां से हमने सैंपल लिया हुआ है, फिंगरप्रिंट्स लिए हैं। अब वहां से जो फिंगरप्रिंट्स लिए हैं उसको जब हमने सेंट्रीफ्यूगेशन टेक्निक होती है उससे हम VNTR जो सेगमेंट्स होते हैं, रिपीटेड सेगमेंट्स, उनको अलग करते हैं। ये हमने ले लिया इसका ये, अब हमने मैच करना है उसके साथ जहां से हमने सैंपल लिया, जो हमने फिंगरप्रिंट्स लिए थे। अगर वो भी हमारे पास यही मिल गया, इट मीन्स सस्पेक्ट क्या है, कंफर्म्ड हो गया है, ये ऐसा अगर मिल गया, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है, हमारे जितने भी हम ऑर्गेनिज्म है सबका डीएनए अलग अलग है। क्यों अलग अलग है? 99% एक जैसा है, 1% अलग है, क्यों? दैट इज ड्यू टू रिपीटेड और सैटेलाइट डीएनए, जो जिसका नंबर और सीक्वेंस की पेयरिंग सब में अलग अलग होती है, वो रिपीटेड नंबर में, उस टाइम बीच बीच में हो, छोटे छोटे ग्रुप्स में आते रहते हैं, इस तरह से एक यहां पर है, यहां पर है, यहां पर है। दैट इज अबाउट द सैटेलाइट डीएनए। टुमारो वी विल टेक जंपिंग जीन्स, दैट इज अ वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक। थैंक यू सो मच।